ये लो टूनी आइसक्रीम ले लो, ये लो टूनी केक, ये लो टूनी गुलाब जामुन, ये लो टूनी कैंडीज ले लो, ये लो टूनी मछली फ्राई ले लो, ये लो टूनी चिकन लॉलीपॉप। भगवान, मैंने इनको क्या बिगाड़ा है जो ये लोग मुझे परेशान कर रहे हैं? भगवान जी, आप ही कोई रास्ता दिखाओ भगवान जी। टूनी चिड़िया, मैं तो तुम्हारी मदद कर दूंगा, लेकिन पहले तुम चैनल को सब्सक्राइब तो करवा दो। मेरे अच्छे से दोस्तों, आप लोग प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो। आप लोग बहुत अच्छे हो ना मेरे प्यारे से दोस्तों। वाह टूनी, ये लोग तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिए। टूनी तुम बत्ता की तरफ चले जाओ, क्योंकि ये नागिन तुम्हें खा जाएगी।